अस्सलाम वालेकुम। आज ये एक 3 HP मोटर आई है सबमर्सिबल। इस पे इसके वेंडिंग में मसला है। जो मोटर है सबमर्सिबल उसमें मोटर में मसला है। मोटर ये लगी हुई है APV, ये बागानम, ये देखें बागानम जद्दा के ऐसे डिस्ट्रीब्यूटर बाया बागानम कॉरपोरेशन जद्दा के ऐसे। और एम्पेलर है कपरारी का, 3 HP का है एम्पेलर, मेड इन इटली। ये बॉक्स है इसका, कनेक्शन बॉक्स। CUF को पैचेट लगा हुआ है। उसे चेक करते हैं इसके कितने एम्पेयर आ रहे हैं। इसके 59 एम्पेयर आ रहे हैं। इसे खोलते हैं अभी। ये सबमर्सिबल मोटर है, इसे खोलते हैं और देखते हैं इसमें वेंडिंग में मसला है। जो इसका पीछे से मसला है, जो पहले किसी ने जॉइंट नहीं लगाया, जो वाटर प्रूफ होता नहीं जॉइंट, तसीला या जॉइंट जो भी होता है वो नहीं लगा हुआ। इसे कटिंग करके यहाँ से पहले चेक कर लेते हैं। बीपी इसलिए सेट कर लिए कि इसकी कोई वायर कोई मिसिंग तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ऐसा ये स्टार्टिंग ओपन कर ली कैपेसिटर से। ये ब्लैक कॉमन मेरे हाथ में है और ये ग्रे। और ये ब्राउन स्टार्टिंग। इसकी वायर तो ओके है, इसमें कहीं शॉर्टेज नहीं है आपस में, स्टार्टिंग रनिंग या कोई कॉमन वगैरह शॉर्ट नहीं है। अब मसला है इस मोटर में। फ़िलहाल कनेक्शन बॉक्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके यहाँ पे जो स्टार्टिंग तार थी ओपन की थी, ये लगा के इसे फिट कर देंगे इसका बॉक्स ऊपर से कंप्लीट। ब्राउन का ये ऊपर वाला बॉक्स फिट कर देंगे पूरा। कनेक्शन बॉक्स को तो सारी वायर को चेक कर लिया है, किसी जगह पे कोई शॉर्टेज नहीं है। वो कनेक्शन बॉक्स को उसी तरह उसकी तारें लगा के फिट कर दिया है। अब इसके जो मोटर है सबमर्सिबल उसे खोलते हैं, उसमें देखते हैं उसकी वेंडिंग में प्रॉब्लम है। उसे खोलते हैं और बैंड करते हैं प्रॉपर सारा। पेज टाइट हो गए हैं। बिस्मिल्लाह। पिने सारी कर ली हैं, अंदर पुश कर ली हैं, बॉडी को ओपन कर लिया। ये रबड़ा किसी ओपन निकाल ली है इसकी। अब ये कोर बाय निकालते हैं, कनेक्शन खोलते हैं यहाँ से और कोर बाय निकालते हैं। वो चेक करते हैं कहाँ पे क्या प्रॉब्लम और कहाँ पे प्रॉब्लम है।
ये रूटर बाहर निकाल लिया, रूटर बिल्कुल साफ़ है। कई दफ़ा कस्टमर चेक कर कर के जला के काला कर देते हैं। जो रूटर होता है ना, बैरिंग ख़त्म बिल्कुल कर देते हैं। ये अभी फ़िलहाल चेक ज़्यादा नहीं की। इसका तेल यहाँ पे निकालते हैं। कनेक्शन काट दिए हैं यहाँ से, बाद में सोल्डिंग कर देंगे। ये पंच हुए हैं, थिम्बल लगाए हुए हैं इन्होंने। तो इसको अच्छी तरह से गर्म कर लेंगे, अच्छी तरह से जिरम को, जो बॉडी इसकी अच्छी तरह से गर्म करके इसके बाद मैंने सिलेंडर रखा हुआ है, कनेक्शन अंदर कर लेंगे इस तरह। ऐसे पुश करेंगे, ये आ गई है स्टेटर कोर सामने आ गई है। ये सवा का पाइप, इसकी मदद से थोड़ा सा ऐसे स्टेटर को बाहर निकाल लेंगे। ये निकालने के बाद ये सिलेंडर है, इसकी मदद से ये खोल बाहर निकला। ये सिलेंडर, ये इसकी बॉडी है सबमर्सिबल की। स्टेटर बाहर निकला है। कनेक्शन खोल के चेक करते हैं इसकी वेंडिंग कहाँ से क्रॉस है, क्योंकि अभी फ्रेश कंडीशन में, साफ़ कंडीशन में है, तो इसको चेक करते हैं। ये कॉमन पॉइंट है, इसको यहाँ से ओपन करके चेक करते हैं। ये मिल गया क्रॉस। ये देखें, ये क्रॉस है। ये एक ये वायर है और ये एक ये। यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे ये आपस में ऐसे क्रॉस हुआ था, सेट ऐसे स्पार्क हुआ था। ये टूट गई तार, वायर टूट गई यहाँ से। को छोड़ दे, जो वार्निश लगी है या करा उसे वो अलग हो जाए। उस पेपर के फुट्टे के साथ जो पेपर को लग किया था, ये देखें, पेपर बाहर आ गया। ये देखें, पेपर सारा आराम से बाहर आ गया। वार्निश जो पकड़ी हुई थी नीचे, उसने छोड़ दिया, उसे अलग कर दिया।
इस तरह सेट बाहर निकालते हैं। अभी ये देखें सेट कॉइल बाहर आ गई है। सेट बना लिया दोबारा, ये डाल दिया सेट इसके अंदर। अब डाल रहा हूँ सेट में, अभी बाकी है, डाला नहीं है पूरा पेपर सेट। वो सेट डाल दिए। पेपर पेपर रख के जो वेंडिंग वायर को बांधने वाला धागा होता है उसके साथ इसको बांध रहा हूँ वेंडिंग को। मीटर को बी पे रखा हुआ है। अब चेक कर लेते हैं कि शॉर्टेज तो नहीं है स्टार्टिंग या रनिंग के दरमियान। ये लग गया, डबल तार है। गाड़ी के साथ भी चेक कर लेंगे किसी किस्म की शॉर्टेज तो नहीं है। कनेक्शन सोल्डिंग हो गए हैं, स्टार्टिंग और कॉमन। रनिंग ऑलरेडी पहले ही जिन जैसे है सोल्डिंग वैसे ही है। अब इसे इंसुलेट करके ऊपर स्लीव करके बांधेंगे। कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अब ये वेंडिंग को बांध रहा हूँ मैं। धागा सारा बांध लिया वेंडिंग को और इसकी रेजिस्टेंस चेक कर ली, यहाँ से बिल्कुल बेहतरीन आ रही है 1। अब इसे इलेक्ट्रॉनिक्स जो माइक्रोवेव उसमें रखेंगे, कोर को सही तरह गर्म करके वेंडिंग को गर्म करके इसमें वार्निश देंगे। 6 एम्पेयर आ रहे हैं, 5.9 एम्पेयर आ रहे हैं। इसे ऑन कर दिया है मैंने। अब इसमें 10 मिनट रखेंगे। उसके बाद ये जिसकी वेंडिंग और कोर है अच्छी तरह से गर्म हो जाएगी। इसी में वार्निश डालेंगे तो वार्निश इसके हर एक जगह में, हर एक जो है वेंडिंग का हिस्सा उसमें चली जाएगी। और ये सर्दी का मॉर्निंग से वार्निश देंगे, वो वार्निश ज़ाया भी नहीं होगी और जल्दी से जो डालेंगे इधर से जाएगी नीचे निकल जाएगी। उसके बाद उसको जो एक्स्ट्रा होगी वो निकाल सकता है बंदा, और जो इसका जो होगी कोर वो अच्छी तरह से हार्ड हो जाएगी। इससे मोटर जो चलती है तो फिर वो किसी किस्म की शॉर्ट वेंडिंग क्रॉस होने का या ख़राब होने का डर नहीं होता। वार्निश देने का ये मकसद है, वो अपनी जगह पे ऐसे पत्थर की तरह दे वेंडिंग। इसी तरह से गर्म हो चुकी है वेंडिंग, इसमें वार्निश डाल दी है। ये एक दिन पूरा से वार्निश जो है धूप में रखेंगे जिससे वेंडिंग जो सी है वार्निश जो सी खुश्क हो जाए। जो इसका बैक कवर है ये खोल लिया है। इसके अंदर कप है जौन सा अरबी में जिल्दा कहते हैं, जिल्दा कासा कहते हैं, इसे कप कहते हैं। कप एक्सल वाला कप होता है, जैसा एक्सल एक्सल का जैसे होता नहीं है बूट, सेम सेम इसी तरह है इसका। ये कप है इसका प्लास्टिक रबड़ का, ये बाहर निकाल के ये कप जल्द इसका बाहर निकाल लिया। चेक कर लेंगे अच्छी तरह से कहीं लीकेज तो नहीं इसमें, कोई सुराख कहीं से ख़राब तो नहीं है। और इसके अलावा इसकी जो अंदर से बेस है इसको अच्छी तरह से देख लेंगे कि इसमें पानी डाला तो नहीं है। पानी है तो साफ़ कर देंगे, नहीं तो पेट्रोल से धो लेंगे इसे। पेट्रोल से आगे साफ़ कर लिया अंदर बॉडी को। जो इसका कप जल्दा है ये भी साफ़ कर लिया।
ये ख़राब नहीं, इधर से बस इसका जोड़ है। सफाई करने के बाद, पेट्रोल के साथ धोने के बाद फिट कर दिया इसका बैक कवर सारा। अब इसमें स्टेटर फिट करते हैं। पानी हीट कर लेंगे 5 मिनट तक। 5 मिनट तक अच्छी तरह से हीट करके बॉडी को इतना फिट होगी अंदर इसके। अब कनेक्शन करते हैं इसके। कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। फिटिंग करते हैं इसकी। अब कंप्लीट डाल दिया है, इसका रूटर डाल दिया इसके अंदर। अब इसे क्या कहते हैं, कौन लगा दी और रिंग पे। अब इसका ऊपर वाला कपड़ा फिट करते हैं। ऊपर वाला कनेक्टर फिक्स कर दिया है। अब पिनें लगाने वाली हैं। अब चेक कर लेते हैं एम्पेयर इसके। 6.6 एम्पेयर। छः शरी 6 एम्पेयर। ये देख लें, बेहतरीन चल रही है। ओरिजिनल वायरिंग सारा कुछ, वेंडिंग सारा कुछ। अभी इसका ज्वाइंट बाकी है।
जो जिसे कहते हैं मतलब अरबी में तो सीला कहते हैं, हीट स्लीव जॉइंट इसका बाकी है, मतलब लगाने वाला है, वो वायर पड़ी हुई है। ये इसका बॉक्स है, ये इसका पैरल है, और ये इसकी जो वायर है जो पहले इस तरह इंसुलेट करके लगाई हुई थी, इसके ऊपर लगाना है हीट स्लीव जॉइंट लगाना है। जो सा आता है रीकम का आता है, टेस्ला का आता है, वो लगना है इसके ऊपर, वो लगाना है। उसके बाद पैरल फिट करेंगे, उसके अलावा पानी में रख के चेक करेंगे। जॉइंट लगाने के लिए टेप, प्लास, वायर कटर और थिम्बल प्लास, पंच प्लास। जो हीट स्लीव है इसको हमने ऊपर चढ़ा लिया, इसके ऊपर जर्मनी की है, टेस्ला की, इलेक्ट्रिक की है, पाइप वायर पे चढ़ा ली है। एक कनेक्टर लग गया है, दूसरा लगा रहा हूँ। इसको पेपर कटर के साथ थोड़ा सा ऐसे साफ़ कर रहे हैं, क्योंकि इसमें इसको पेपर कटर के साथ ऐसे साफ़ कर रहा हूँ कि इसमें जो कार्बन या कोई चीज़ है वो थोड़ी कम हो जाए। पेपर कटर के साथ इसे साफ़ कर लेंगे। उसके बाद ये कनेक्टर है, ये कनेक्टर के साथ पंच कर दिया इसे। कनेक्टर तीनों लग गए हैं। अब जो मोटर के कनेक्टर वायर है वो इधर कनेक्ट करते हैं, फिर वो पंच करते हैं। 2 कनेक्टर पंच लग चुके हैं, तीसरी वायर लगा रहा हूँ रनिंग की। ये 1 बाय 1 लगाएंगे, स्टेप बाय स्टेप। ये कॉमन है, ये स्टार्टिंग है, ये रनिंग है, और ये अर्थ। ये वायर को पंच कर लिया इसे, आप इसके अंदर देंगे और इसके पंच प्लास से पंच कर देंगे। तीनों थिम्बल पंच हो गए हैं। अब टेप करके इनके ऊपर वो हीट देते हैं। ये पाइप ऊपर इसके करके हीट स्लीव वाला ये चेक कर लेंगे कि दोनों तरफ इक्वल है। इधर इतना है, इधर इतना है, इक्वल है। अब इसे करेंगे हम हीटिंग के साथ। ज्वाइन लग गया पूरा। देंगे इसके बाद में इसकी साइडों पे थोड़ी टेप कर देंगे, इधर भी और इधर भी, साइड पे भी। ज्वाइन लगाने के बाद गर्म था, ठंडा हो गया है, इसके सिरों पे टेप कर दी है, सिरों में टेप कर दी है। अब इसके ऊपर हम पैनल फिट करेंगे। जो मोटर है इसके ऊपर, जो सबमर्सिबल पंप है ना इसके ऊपर एम्पेयर। पेज पूरे टाइट हो गए एम्पेयर के। अब ये टेप को इसके साथ रख के इसके वायर को टेप कर देंगे, इसके स्टिक नहीं है।
टेप लग गई है, ये देखें पूरी कंप्लीट हो गई है। अब इसे पानी में रख के इसके एम्पेयर चेक करते हैं। ये इसका कनेक्शन बॉक्स है सबमर्सिबल का, और ये स्विच लगाया हुआ एक्स्ट्रा से ऑन ऑफ करने के लिए। अब इसके एम्पेयर चेक करते हैं। अब ऑन करते हैं स्विच। कुछ एम्पेयर आ रहे हैं, बेहतरीन एम्पेयर आ रहे हैं। और ये देखें, ये मोटर चल रही है बताज। इसके ऊपर वो बोतल रखी हुई है, ये बोतल ना हो तो पानी 1 मिनट में खाली कर दे सारा। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।